अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये एक न्यू मॉडल हडियाने का आया हुआ है MH817। तो इसका काफ़ी इशू आ रहा है कि इसका साउंड का इशू आ जाता है ना, तो उसका किस तरह मसला हल होगा। सबसे पहले आपने सारा स्पीकर खोल लेना है और ये देखें ना, यहाँ पर जो ये IC जला होता है, आपने देखा होगा कई सर्किट में ये IC जल जाता है। तो सबसे पहले तो आपने ये IC हटा देना है और उसके बाद जो करना है वो भी अभी आपको बताता हूँ। सबसे पहले ये IC हटाते हैं। अच्छा, तो ये आप देख सकते हैं हमने IC यहाँ से रिमूव कर दिया। हिडगन से उठा ले, काव्य से उठा ले, लेकिन बाकी जो रेजिस्टेंस वगैरह ठहरी है उनका ख्याल करना है आपने। अब शॉर्टकट आपको इसका हाल बताता हूँ। ये जो आपको दिख रहे हैं दो पिन है ना, ये दो जो है ये तो LED की है, LED और अर्थ लिखा हुआ है। ये बाकी जो दो पिने हैं ये वाली, ये आपने डायरेक्ट कर लेनी है। डायरेक्ट कर ले, आपका आवाज़ चल जाएगा। किस तरह वो आप देख ले। अच्छा, तो ये जैसे ही हम इसको ऑन करते हैं, चार्जिंग तो इसके अंदर थी नहीं। ये अब देखिए USB इसकी चल गई है, आवाज़ इसकी नहीं है। ये अगेन चेक कर ले। ये देखिए आवाज़ बिल्कुल यहाँ पर हमने फुल कर दिया है, इसका साउंड नहीं है। स्पीकर वगैरह लगे हुए हैं, तारे वगैरह देख लें। अब इसका वही हल करते हैं जो मैंने आपको बताया था। दो पिन ने इसके डायरेक्ट करते हैं। तो अभी इसको डायरेक्ट करके लाइव प्रूफ आपको दिखाता हूँ। ये चेक करें। अब इसको डायरेक्ट करके भी आपको चेक करवाता हूँ। अच्छा, तो ये देख लिया हमने सारे कनेक्शन कर लिए, इसको डायरेक्ट कर दिया। ठीक है, आपने इसी तरह डायरेक्ट करना है, बाकी कोई काम नहीं करना, इसके अंदर कोई छेड़खानी नहीं करनी। ये देखिए अब वीडियो को देखने का शुक्रिया। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि इसी तरह और वीडियोस आप तक पहुंच सके और आप इससे कुछ फ़ायदा हासिल कर सके। थैंक यू।